अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मेरा नाम है जाहिद और आप देख रहे हैं ए अज़ीज़ टेक्निकल चैनल। इस उम्मीद के साथ वीडियो का आगाज़ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, बोश कंपनी का फ्रिज है जिसमें बीप साउंड आ रहा है और साथ में रेड लाइट जो है ब्लिंक कर रही है। इस शॉर्ट सी वीडियो में डिटेल के साथ बताने की कोशिश करूंगा कि क्या क्या वजूहात हो सकती हैं। बीप साउंड आने का सबसे बड़ा और मेन फॉल्ट ये होता है, किसी भी वजह से अगर फ्रिज या फ्रीज़र के अंदर टेम्परेचर आपके सेट पॉइंट टेम्परेचर से बढ़ जाता है या टेम्परेचर ज़्यादा हो जाता है तो उस सूरत में बीप साउंड आना शुरू हो जाता है और साथ में रेड लाइट ब्लिंक करती है। और बाज़ दफ़ा ये होता है कि डोर अगर प्रॉपर तरीके से बंद ना हो, दरवाज़ा खुला रह जाए तो उस सूरत में भी बीप साउंड आना शुरू हो जाता है। और बाज़ दफ़ा ये होता है कि अगर नया फ्रिज है, आपने आके इंस्टॉल किया है, तो वो उतनी देर तक इसमें बीप साउंड आएगा जब तक इसका टेम्परेचर जो है प्रॉपर तरीके से मेंटेन नहीं हो जाता। तो उस सूरत में आप इसकी रेड लाइट को टच करेंगे। दूसरी बड़ी वजह ये होती है कि जैसा कि अभी इस फ्रिज के अंदर इसका कंडेंसर फ़ैन मोटर जो है वो काम नहीं कर रही, जिसकी वजह से कंप्रेसर गर्म होकर बंद हो जाता है। इस वजह से इसमें बीप साउंड आ रहा है, तो इसको हम चेंज करेंगे। और उसके अलावा बाज़ दफ़ा ये होता है कि अगर फ्रिज के अंदर आप गर्म खाना रख देते हैं, बहुत ज़्यादा गर्म खाना रखते हैं, तो उस सूरत में भी टेम्परेचर फ्रिज का बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा और साथ में बीप साउंड आएगा। तो दोस्तों, फ्रिज के अंदर ये बीप साउंड हमेशा ये इंडिकेट करता है कि किसी भी वजह से अगर टेम्परेचर बढ़ जाए, और जिसने जैसे कि नॉर्मल आम सादे फ्रिज के अंदर खाना ख़राब होने पे पता चलता है कि जी हमारा फ्रिज ख़राब हो चुका है, जबकि इसमें ये होता है कि जैसे ही टेम्परेचर किसी भी वजह से फ्रिज का बढ़ेगा, खा वो दरवाज़ा खुला रहने की वजह से हो या फिर इसके अंदर फ़ैन की वजह से, जैसे कि इसमें फ़ैन का इशू था जिसको हमने रिप्लेस किया, या फिर सेंसर की वजह से, किसी भी वजह से अगर टेम्परेचर बढ़ेगा तो इसमें बीप साउंड आएगा, जो कि खाना ख़राब होने से पहले हमें आइडिया हो जाता है कि फ्रिज में कोई मसला है। तो इसके रेड लाइट को आप टच करोगे तो इसका बीप साउंड बंद हो जाता है और जैसे ही टेम्परेचर मेंटेन होगा तो ये नॉर्मल वर्क करना शुरू कर देगा। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर किया करें और दुआओं में ज़रूर याद रखा करें। हाज़िर होंगे नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।